खर्राटे क्यों आते हैं? चलिए सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूँ। जब मुंह का ए वाला अंक और जीभ एक ही दिशा में होते हैं तब एक आवाज पैदा होती है जिसे खर्राटे कहते हैं। खर्राटे अक्सर पीठ के बल सोने से होते हैं। आप लोग सोचते होंगे कि खर्राटे आना आम बात है, खर्राटे तो डेली आते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आपको डेली खर्राटे आते हैं तो मांसपेशियों के स्वास्थ्य ठीक ना होने का कारण होता है। अगर आपको डेली खर्राटे आते हैं तो ऐसे में आपको अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए और अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए।